अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ B12 में, स्ट्रीट नंबर 78, प्लाट नंबर है 1074। उसकी बोरिंग लगी हुई है, बोरिंग चल गई और हमारा आज मीटर भी लग गया है। उसकी तस्वीर मैं आपको साथ शेयर कर दूँगा स्क्रीन में। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम लगा हुआ है और एज़ सून एज़ हम यहाँ पे डिगिंग करेंगे और फिर उसके बाद इंशाल्लाह अभी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगी। ये आज कितना हो गया अभी बोर? कितना? 125 फुट। आज के दिन हमारा बोर 125 फुट तक पहुंच चुका है। तो मज़ीद किसी मालूमात के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता करें। जज़ाकल्लाह।